السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. فقد قال الله تعالى في الكتاب المجيد: وجعلنا في الأرض رواسي أن تميد بهم. اور دوسرے مقام پر اللہ نے فرمایا: الم نجعل الارض مهادا والجبال اوتادا. قرآن عظیم کی یہ دو آیات ہیں، زمین اور پہاڑوں کی تخلیق کی حکمت کو اللہ نے کئی مقام پر بیان فرمایا ہے، لیکن چونکہ ہمارا عنوان جو ہے ہمانچل پردیش اور اتراکھنڈ میں اور کشمیر میں آنے والی بربادی سے متعلق ہے، اس لیے ہم نے ان دو ہی آیات کو لیا ہے، کیونکہ ان آیات میں اللہ تعالیٰ نے پہاڑوں کے تخلیق کی حکمت کو بیان فرمایا ہے. اور جو اصول قرآن عظیم سے ہم کو پہاڑوں کے تعلق سے ملتے ہیں انسانوں کو اپنانے کے لیے، ان کی خلاف ورزی ہوئی ہے، ان کی مخالفت ہوئی ہے، اسی کی بنا پر یہ بربادی آئی ہے، یہ تباہی آئی ہے، لہذا ہم نے ان دو آیات ہی کو لیا ہے. سورہ انبیاء میں اللہ ارشاد فرماتا ہے: وجعلنا فی الارض رواسی ان تمید بہم، اور ہم نے زمین پر پہاڑ بنا لیے کہ کہیں یہ ان کو لے کر جھک نہ پڑے. اور سورہ نبا کے اندر میں اللہ فرماتا ہے: الم نجعل الارض مهادا والجبال اوتادا. اور کیا ہم نے زمین میں کو اور کیا ہم نے زمین کو جائے قرار نہیں بنایا، یعنی قرار گاہ نہیں بنایا، یعنی وہ مقام جہاں پر انسان کو قرار ملے، رہنے کے لیے امکان پیدا ہوں. والجبال اوتادا. اور کیا ہم نے پہاڑوں کو میخے نہیں بنایا، کھونٹیاں نہیں بنایا، کیلے نہیں بنایا. یہ دو آیات ہیں جن کے تعلق زمین پر نصب کیے گئے پہاڑوں کے تعلق سے ہیں. محترم حضرات، اللہ تعالیٰ نے اس کائنات کو پیدا فرمایا، اور یہ تخلیق جب ہو رہی تھی، اگر سائنٹسٹوں کی وہ تھیوری جو ہے اگر صحیح ثابت ہو جاتی ہے کہ زمین میں کائنات میں ایکسپلوژن ہوا تھا، ایک عظیم دھماکہ ہوا تھا، جس سے علماء نے بعض علماء نے اختلاف بھی کیا ہے، بعض نے تسلیم کیا ہے، تو جب زمین تخلیق پذیر ہو رہی تھی، جب زمین اور سیارے اور تارے معرض وجود میں آ رہے تھے، اس وقت اللہ تعالیٰ نے جس طریقے سے زمین پر لوہا نازل فرمایا تھا، جس سے قبل کا ہمارا مضمون تھا، لوہے کو ہم نے نازل کیا، وَأَنزَلْنَا الْحَدِيدَ وَفِيهِ بَأْسٌ شَدِيدٌ وَمَنَافِعُ لِلنَّاسِ، مستقل ہمارا ایک ویڈیو تھا، اور ہم نے زمین پر لوہے کو نازل کیا، اور اس لوہے میں یہ لوہا جو ہے بہت مضبوط ہے، اس میں بڑی مضبوطی ہے، اور انسانوں کے لیے مفادات ہیں، فوائد ہیں. اسی طریقے سے جب اللہ تعالی زمین کو پیدا فرما رہا تھا، تو اس نے جہاں ایک طرف زمین میں لوہا نازل کیا، تاروں کے ٹوٹنے سے، نووا اور سپر نووا کے دھماکے سے، اللہ نے خلاؤں میں، شون میں، اسپیس میں لوہے کی بوچھار کر دی، اور جو جو سیارے اس کی زد میں آئے، وہاں پر لوہے کی مقدار میں اضافہ ہو گیا، یا لوہا وجود میں آیا. زمین پر لوہا موجود نہیں تھا، زمین کے جغرافیائی حالات اس لائق نہیں تھے کہ وہاں لوہا پیدا ہوتا، لیکن اللہ نے زمین پر ستاروں سے، نووا سے، سپر نووا سے لوہے کی جلغار کی، لوہے کی بوچھار کی، اور یہاں لوہا پیدا ہو گیا، لوہا نازل ہو گیا، جس کو اللہ نے فرمایا تھا سورہ حدید میں: وَأَنزَلْنَا الْحَدِيدَ، ہم نے آسمان سے زمین پر لوہا نازل کیا. یوں ہی جب زمین تشکیل پذیر ہو رہی تھی، تو اللہ تعالیٰ نے جب زمین کو پیدا فرمایا، تو زمین کہیں زمین میں گڈھے تھے، کہیں بلندیاں تھیں، کہیں گہرائیاں تھیں، کہیں نشے تھے، کہیں فراز تھا، کہیں اوبڑ کھابڑ تھی، کہیں وادیاں تھیں، کہیں گھاٹیاں تھیں، کہیں گڑھے تھے. تو اللہ تعالیٰ تو زمین کے توازن جو ہے لڑکھڑا رہا تھا، زمین جو ہے متوازن نہیں ہو پا رہی تھی، تو اللہ تعالیٰ نے اپنے لفظ کن سے
जमीन के अंदर कुछ ऐसा निजाम दाखिल फरमाया, कुछ तखलीक में ऐसी नेरंगी जाहिर फरमाई कि अल्लाह ने जमीन में तवाजुन पैदा कर दिया। अल्लाह फरमाता है सूरह अंबिया के अंदर, वजअलना फिल अर्ध रवासिया अन तमीद बिहिम, कि और हमने जमीन पर पहाड़ों को नसब कर दिया कि कहीं ये उनको लेकर एक तरफ लुढ़क ना जाए या एक तरफ झोल न खा जाए। और दूसरे मकाम पर अल्लाह फरमाता है सूरह नबा के अंदर के अलम नज अलिल और मिहादा, और क्या हमने जमीन को जाए करार नहीं बनाया और पहाड़ों को हमने मेखे नहीं बनाया, खूंटियां नहीं बनाया। यानी अल्लाह ने जब जमीन डोलने लगी तखलीके जमीन के बाद में, जमीन के वजूद पजीर और तश्कील पजीर होने की मंजिल में, जमीन की तखलीक की मंजिल में जब जमीन में तजलजुल पैदा हुआ, जमीन लड़खड़ाने लगी, तो अल्लाह ने जमीन को तवाजुन देने के लिए, जमीन को संतुलन और बैलेंस देने के लिए पहाड़ों को नसब कर दिया, जिसको अल्लाह ने सूरह अंबिया में यूं इरशाद फरमाया कि हमने जमीन में बना लिए पहाड़ कि ये कहीं उनको लेकर एक तरफ झुक झुक ना जाए, डोल ना जाए, यानी इसका तवाजुन ना बिगड़ जाए। तो अल्लाह ताला ने पहाड़ों को मुख्तलिफ मकामात पर जो है पैदा फरमाया, और ये अमल अल्लाह का उस वक्त भी हुआ था और वक्तन फवक्तन होता रहता है, तसलसल के साथ आज भी जारी है। जमीन के अंदर से पहाड़ निकलते रहते हैं, उनमें हजारों लाखों साल के बाद में इंच इंच इजाफा होता रहता है। तो पहाड़ों को जो अल्लाह ने पैदा फरमाया है, ये जमीन पर करार को और जमीन पर सुकूनत और जमीन पर रिहाइश को मुमकिन बनाने के लिए था। इसमें हिकमत ये थी कि अल्लाह ताला जमीन को तवाजुन दे, जमीन को संतुलन दे, जमीन झुक न पड़े, जमीन में जलजले ना आए। तो अल्लाह ने पहाड़ों को पैदा फरमा लिया। ये पहाड़ जितना ऊपर दिखता है, ऊपर बहुत कम होता है, उससे कई गुना जमीन के अंदर गड़ा होता है, जमीन की बुनियादों में पैवस्त होता है, नसब होता है। लोग समझते हैं कि पहाड़ बस जितना निकला है जमीन से बस वहीं खत्म हो गया, नहीं, बहुत दूर दूर तक पहाड़ों की बुनियादें फैली हुई होती हैं। और ये दलील है इस बात की जो अल्लाह ने कुरान अजीब में सूरह अंबिया में फरमाया है कि हमने जमीन पर पहाड़ों को गाड़ दिया और मजबूती के लिए, इस्तेहकाम के लिए। तो अगर ये पहाड़ जमीन की सतह तक होते, कुछ फिट पर या कुछ गज के नीचे तक होते, तो इन पहाड़ों के मकसद पैदा करने का कोई मकसद नहीं था। लेकिन पहाड़ों की जड़ें जो हैं बहुत दूर तक और बहुत गहराई तक पैवस्त हैं। और ये दलील है कि अल्लाह ने कुरान अजीम में जो बयान फरमाया है, जदीद साइंटिस्टों ने, जदीद साइंसदानों ने, भूगोल शास्त्रियों ने जो है, माहरीन जोग्राफिया ने इस बात को साबित कर दिया है कि पहाड़ जो है जितना ऊपर दिखता है ये बहुत कम है, उससे कई गुना ज्यादा जमीन की पिनहाइयों में, जमीन की गहराइयों में पैवस्त होता है। और ये इसलिए होता है कि जमीन को इस्तेहकाम हासिल हो, जमीन को मजबूती हासिल हो, जमीन को झटकों से महफूज किया जा सके, जमीन को जलाजिल से, जलजलों से महफूज किया जा सके, जमीन को डोलने से बचाने के लिए, जमीन को इस्तेहकाम और मजबूती अता करने के लिए अल्लाह ने जमीन के ऊपर, जमीन के सीने पर पहाड़ों को पैदा फरमाया, पहाड़ों को नसब कर दिया। और अल्लाह ने कुरान अजीम में सूरह नबा में इरशाद फरमाया, और क्या हमने जमीन को करारगाह नहीं बनाया, यानी अल्लाह ताला ने जमीन को पैदा फरमाया और जमीन में इंसान के लिए कुदरत के वो तमाम वसाइल मौजूद फरमा दिए। अल्लाह ने वो तमाम अशिया पैदा फरमा दी जो इंसान की जिंदगी की बका के लिए मतलूब और मकसूद हैं। ऐसी कोई शय नहीं जो इंसान को मतलूब हो और वो जमीन की गहराइयों में, जमीन के सीने में मौजूद और महफूज न हो। और जब जमीन में तवाजुन बिगड़ा, कब? जब कायनात पैदा हो रही थी, जब जमीन पैदा हो रही थी तो वहाँ तवाजुन बिगड़ा, संतुलन बिगड़ा, तो अल्लाह ने पहाड़ों को पैदा फरमा दिया और पहाड़ों को नसब कर दिया, पहाड़ों को गाड़ दिया। तो पहाड़ों की तखलीक का मकसद जो है
जदीद जिस जमाने में कुरान अजीम की आयात बय्यिनात नाजिल हुई, ये अनफुसी व आफाकी दलाइल जब अल्लाह ने पेश फरमा दिए, उस जमाने में मुसलमानों को और लोगों को इतना नहीं मालूम था, बस वो ये समझे कि अल्लाह ने पहाड़ों को जमीन के सीने में पैवस्त कर दिया, अल्लाह ने पहाड़ों को जमीन के सीने पर ठोक दिया, गाड़ दिया मिसल मेखों के। वतद का मतलब है कील, औतादा यानी हमने इसको खूंटियों के मिसल जो है ठोक दिया, ताकि जमीन मुतवाजन हो जाए, जमीन संतुलित हो जाए, जमीन बैलेंस्ड हो जाए। तो जिस मकाम पर भी ये पहाड़ हैं, आपने देखा होगा समंदरों के अंदर जो है आइसबर्ग होती है, तोदहे बर्फ होते हैं, ये तैरते रहते हैं, तो ऊपर तो बहुत कम दिखते हैं आइसबर्ग, लेकिन नीचे जो है एक बड़ा पहाड़ होता है। और जिनको खबर नहीं होती है, वैसे मल्लाहों को ये बात मालूम है, एशियाई मल्लाहों को कम मालूम होगा, लेकिन मगरिब के समंदर के अंदर में जो मुसाफिर हैं मल्लाह, वो खूब जानते हैं कि समंदर के ऊपर अगर आइसबर्ग दिख जाए तो बच के निकलो, क्योंकि आइसबर्ग जो है तोदहे बर्फ, बर्फ का पहाड़ ऊपर तो बहुत कम दिखता है लेकिन नीचे बड़ा फैला होता है। जैसे पहाड़ जमीन पर ऊपर जितना दिखते हैं उससे कई गुना जो है जमीन के अंदर गड़े होते हैं, तो पहाड़ों की मिसाल जो है आइसबर्ग की तरह है, कि जिस तरीके से आइसबर्ग का बहुत कम हिस्सा जो है ऊपर दिखता है समंदर के ऊपर, और अक्सर हिस्सा जो है समंदर के पानी में फैला होता है दूर तक, ऐसे ही पहाड़ भी फैले हुए होते हैं, और पहाड़ों का ये फैलाव जो है जमीन को मजबूती देता है। अगर ये पहाड़ अल्लाह ताला न गाड़ता तो जमीन में जलाजिल पैदा हो जाते, जलजले भूकंप पैदा होते। अल्लाह ने जमीन को भूकंपों से जलजलों से महफूज करने के लिए इन पहाड़ों को नसब कर दिया। कुरान अजीम ने बहुत पहले अनफुसी और आफाकी दलाइल की तरह कुरान अजीम के पारों में अल्लाह ने इन आयात का नुज़ूल किया। उस जमाने में लोगों ने इतना समझा कि पहाड़ों को अल्लाह ने गाड़ दिया, लेकिन कुरान अजीम की साइंसी तौजीह और साइंसी तौजीह साइंटिस्टों ने साबित कर दी। वैसे कुरान अजीम की आयात किसी भी इंसान की तौजीह और तौजीह के मोहताज नहीं है, लेकिन इसी अल्लाह ने कुरान अजीम में फरमाया था कि हम मन करीब निशानियां दिखाएंगे अपने रब होने की, अपने हक होने की, तुम्हारे नफूस में भी, तुम्हारी जानों में भी, और स्पेस में भी, शून्य में भी, खलाओं में भी, हम अब वो ऐसे दलाइल पेश करेंगे, ऐसे बराहीन पेश करेंगे, अनफुसी व आफाकी दलाइल पेश करेंगे, तुम्हारी जातों में, हैवानात के अंदर इंसानों की जातों में, और कायनात में, मशरिक़ व मगरिब में, जुनूब व शिमाल में, और कायनात की और स्पेस की गहराइयों में, बुलंदियों में जो है हम दिखाएंगे निशानियां अपने रब होने की। लिहाजा जदीद दौर में कुरान अजीम में पहाड़ों के ताल्लुक से और ज़मीन के ताल्लुक से जिक्र भी अल्लाह ने फरमाया है, साइंटिस्टों ने कबूल कर लिया है, साबित कर दिया है, वो इस बात पर ईमान ला चुके हैं कि कुरान अजीम की ये आयात जो हैं बिल्कुल हक हैं, यकीनन पहाड़ों को जलजलों से महफूज करने के लिए, पहाड़ों को ज़मीन का तवाज़ुन बरकरार रखने के लिए पैदा किया गया है। अगर ये पहाड़ तोड़े गए, इनको फोड़ा गया, इनको छेड़ा गया, इनको काटा गया, तो बर्बादी आएगी, भूकंप आएंगे, क्योंकि अल्लाह ने भूकंपों को टालने के लिए और जलजलों को टालने के लिए इनको पैदा फरमाया था। ज़मीन का तवाज़ुन बिगड़ा तो अल्लाह ने पहाड़ों को नसब कर दिया। लेकिन आज दुनिया में जिन जिन मकामात पर इंसानियत जो है अपनी रिहाइश के लिए, अपने क़याम के लिए, अपनी सुकूनत के लिए, अपने रहने के लिए, रेसिडेंस के लिए जो है पहाड़ों को और वादियों को और घाटियों को काट रही है, पहाड़ों को तोड़ रही है, गिट्टी के लिए और पत्थर के लिए जो है और पत्थर की सिलों के लिए जो है पहाड़ों को काटा जा रहा है, उनको तोड़ा जा रहा है, और जो वादियां हैं घाटियां हैं उनको तोड़ा जा रहा है, उनको समतल किया जा रहा है, उनको बराबर किया जा रहा है, पहाड़ों पर बस्तियां बसाई जा रही हैं, पेड़ को काटा जा रहा है, उन पहाड़ों को तोड़ा जा रहा है, सड़कें बनाई जा रही हैं, आबादियां जो है तह दर तह बनाई जा रही हैं, तो अल्लाह ताला के कानून की खिलाफ वर्जी हो रही है। और जो अल्लाह ने कहा कि ज़मीन डोली, तो अल्लाह ने ज़मीन में पहाड़ों को गाड़ दिया, लेकिन तुमने उन पहाड़ों को छेड़ा, उनमें छेड़खानी की,
और उनको कटिंग उनको काटा, उनको तोड़ा फोड़ा, और घाटियों को वादियों को, आपको मालूम होगा कि जिन जिन मकामात पर इंसानों ने वादियों को और घाटियों को काटना शुरू कर दिया, पत्थर को हासिल करने के लिए जब पहाड़ों को और तोड़ों को जब काटना शुरू कर दिया, तो उस ज़मीन का तवाज़ुन बिगड़ा। महाराष्ट्र के किसी मकाम में या हिंदुस्तान के किसी मकाम पर एक झील के पड़ोस में एक बहुत बड़ी घाटी थी। यहाँ झील का पानी जो है बड़ा मीलों तक फैला हुआ था और झील बड़ी गहरी थी, पानी का दबाव बहुत ज़्यादा था ज़मीन पर, और उसके बाजू में एक बड़ी चट्टान थी या एक बड़ी घाटी या वादी थी। वो लोगों ने उस घाटी को उस वादी को काटना शुरू कर दिया पत्थरों के लिए मिट्टी के लिए, यहाँ तक कि उनको मना किया गया, लेकिन जब वो नहीं माने तो वही हुआ। उस इलाके में गालिबन महाराष्ट्र का कोई इलाका है, वहाँ जलजला आ गया, क्योंकि पानी झील का पानी बहुत ज़्यादा था, उसके वजन से वहाँ जलजला पैदा हो गया। यहाँ तो झील का पानी जो है भारी पड़ गया, और उसके पड़ोस में जो घाटी और वादी काटी गई थी, जो पहाड़ काटा गया था, उससे वहाँ का वेट जो है हल्का हो गया, झील का पानी भारी हो गया, और वादी के कटने से वहाँ तवाज़ुन बिगड़ गया और जलजला आ गया। आज उत्तरांचल की तबाही बर्बादी, कश्मीर से लेकर के उत्तरांचल उत्तराखंड, इन तमाम पूरे पट्टे में जो है वैसे भी ये जलजले की जोन में आता है, ये सीज़मिक जोन है, यहाँ जलाजिल पैदा होते हैं। ये वादी जो है यानी दिल्ली से लेकर के हिमाचल और उत्तराखंड तक, कश्मीर तक जो ये पट्टा है, ये वैसे भी जलजले का जोन कहा जाता है। यहाँ जलाजिल और भूकंप आने का इम्कान ज़्यादा रहता है। और फिर जब आप दिल्ली से रवाना होंगे बस में बैठकर या ट्रेन में बैठकर, तो आप देखेंगे कि उत्तराखंड और हिमाचल प्रदेश के दाएं बाएं जो पहाड़ियाँ हैं, वो हिल स्टेशन कम मालूम पड़ते हैं, बिल्डिंग स्टेशन ज़्यादा मालूम पड़ते हैं। बड़ी बड़ी बिल्डिंगें और बड़े बड़े पावर स्टेशन, बड़ी बड़ी झीलें, बड़े बड़े डैम और बड़े बड़े इलेक्ट्रिक के सेंटर मराकज़ और बड़े बड़े शहर दाएं बाएं पहाड़ों पर दिखते हैं। लगता है कि अल्लाह ने इन पहाड़ों को जो है रिहाइश के लिए पैदा किया था। ये पहाड़ रहने के लिए नहीं पैदा किए थे अल्लाह ताला ने, इन पहाड़ों को ज़मीन के तवाज़ुन को बरकरार रखने के लिए पैदा किया गया था, लेकिन इंसानों ने खूंटों पर कयाम कर लिया। मैं कहता हूँ किसी दीवार पर अगर कोई खूंटा गाड़ दिया जाए, कोई कील गाड़ दी जाए और उसमें कपड़ा टांग दिया जाए, हैं, टॉवल टांग दी जाए, कपड़ा टांग दिया जाए, पैंट और शर्ट टांग दिया जाए, झोले छोटे मोटे टांग दिए जाएं, तो ये तो उसी लिए पैदा किया, आपने कील ठोकी थी ताकि आपके कपड़े और आपका झोला जो है टंगा रहे। लेकिन अगर आप इस कील पर खुद लटक जाएं या बहुत ज़्यादा वजनी बोझ लाद दें, ये कील झुक जाएगी, ये कील टूट जाएगी, आपका सामान ज़मीन पर गिर जाएगा। मुमकिन है कि दीवार का जो हिस्सा है वो टूट कर वो भी साथ में गिर जाए। तो जिस तरीके से कील को जो है आपने लगाया है दीवार पर, गाड़ा है, इसका मकसद जो है महज लिबास को टांगना था, टॉवल को टांगना था, या झोले को टांगना था, या बास चीज़ों को टांगना था। लेकिन अगर आप इस पर लटक जाएं और इस पर इसकी वसात से ज़्यादा बोझ ला दें, वो कील टूट जाएगी, दीवार भी टूट जाएगी, या वो सामान जो है ज़मीन पर गिर जाएगा। बिल्कुल यही हाल जो है दुनिया में लोगों ने पहाड़ों का कर दिया है। बम्बई के अंदर में जो पहाड़ हैं दाएं बाएं, उन पहाड़ों पर उन वादियों में इंसानों ने अपने बसेरा कर लिया है, बड़े बड़े मकान तामीर कर लिए हैं। मुंबई में कई बार ऐसा हुआ है, मैंने उन पहाड़ों को देखा है, मैं वहाँ घूमा हूँ, उन पहाड़ों पर बस्तियाँ आबाद हैं। कई बार हवादिस हुए हैं, हैं, खैरानी रोड की पहाड़ियों पर, हैं, और कुर्ला की पहाड़ियों पर जो है, ये जलजला तो नहीं आया लेकिन लैंडस्लाइड अलबत्ता हुआ और कई सौ लोग मारे गए या मुतअद्दिद लोग मारे गए। यूं ही उत्तराखंड की तबाही व बर्बादी जो है आज हमारे पेश नज़र है। आज उत्तराखंड में जो वादियां हैं, जो घाटियां हैं, जो पहाड़ियां हैं, उस पर इतने ज़्यादा अंग्रेज़ों ने सन 1903 में 10-15 हज़ार इंसानों के बसाने के लिए इसको मंतखब किया था, और उस वक्त की आबादी 10-15 हज़ार थी, और आज कम से कम 2.5-3 लाख आबादी हो चुकी है। अब वो 3 लाख की आबादी जो है उसमें कोई बंदिश नहीं है, हर साल इजाफा हो रहा है, बड़ी बड़ी पहाड़ियों को काटा जा रहा है, बड़ी बड़ी वादियों को और घाटियों को समतल किया जा रहा है, बराबर किया जा रहा है, वहाँ के पेड़ों को काटा जा रहा है,
आपको मालूम है ये पेड़ जो हैं जमीन की मिट्टी को जो है पकड़ कर रखते हैं, जमीन की मिट्टी को मजबूती से थाम कर रखते हैं, और बारिश का पानी पेड़ों की जड़ों की बुनियाद पर और घास की बुनियाद पर जो है मिट्टी बह नहीं पाती है। लेकिन अगर आप घास छील देंगे और पेड़ों को काट देंगे और पेड़ों को उखाड़ देंगे तो फिर ज़मीन जो है भुरभुरी हो जाएगी, ज़मीन बेसहारा और यतीम हो जाएगी, और बारिश का पानी उस मिट्टी को जो है बहाना शुरू कर देगा। अगर आप पहाड़ों को काटेंगे तो अल्लाह का ये एक अंदाज़ा था। अल्लाह ने कुरान अजीम में फरमाया है कि हमने हर शय को पैदा फरमाया है एक अंदाजे के मुताबिक, एक तवाज़ुन और एक मीज़ान की बुनियाद पर हमने पैदा किया है। अल्लाह ने जो पहाड़ पैदा किए हैं ये अल्लाह के इल्म, अल्लाह ने अपने इल्म के मुताबिक इन पहाड़ों को पैदा फरमा लिया। ये पहाड़ जो है ज़रूरत थी, ये पहाड़ जो है आवश्यकता थी, ये पहाड़ जो है हाजत थी इस मकाम पर जिसको पैदा किया जाए। अल्लाह ने जो पहाड़ पैदा किया है ये साबित करता है पहाड़ों का पैदा करना, किसी भी मकाम पर पहाड़ों का वजूद ये अल्लाह के इरादे को शामिल है, ये अल्लाह के इरादे को बताता है कि अल्लाह ने ज़मीन पर तज़ल्ज़ुल पाया था, अल्लाह ने यहाँ पर भूकंप के इम्कान को पाया था, लिहाजा अल्लाह ने ज़मीन के तवाज़ुन को बरकरार रखने के लिए यहाँ पहाड़ बना दिया। लेकिन इंसानों ने पहाड़ों से छेड़खानी की, इंसानों ने पहाड़ों को तोड़ना शुरू किया, और इन जो कवानीन और जो जवाबित हुकूमत ने बनाए थे उनकी खिलाफ वर्जी शुरू कर दी, और हुकूमत ने भी रिश्वत लेने की बुनियाद पर, करप्शन की बुनियाद पर जो है परमिशन दे दी। और जब परमिशन दे दी तो अगर दो मंजिल की इमारत की परमिशन मिली थी तो वहाँ पर पाँच पाँच छः छः मनाजिल की बिल्डिंगें तामीर होना शुरू हो गई। आप जब दिल्ली से रवाना होंगे किसी बस में बैठकर तो आपको दिल्ली के दाएं बाएं उत्तराखंड की पहाड़ियों में, कश्मीर की पहाड़ियों में और हिमाचल प्रदेश की पहाड़ियों में, शिमला में, कुल्लू में, मनाली में, धर्मशाला में और सोलन में, इन मंडी में, इन तमाम मकामात पर आपको ऐसा महसूस होगा कि ये हिल स्टेशन नहीं बल्कि बिल्डिंग स्टेशन है। तमाम बड़ी बड़ी बिल्डिंगें जो हैं लटकी हुई हैं, और उन बिल्डिंगों को बनाने के लिए जंगलों को काटा गया है और घास को छीला गया और पहाड़ों को कटिंग करके जो है उसको कट, पहाड़ों को कट किया गया और पहाड़ों को समतल कर दिया गया, और वो तवाज़ुन जो है जाता रहा। जिस तवाज़ुन को अल्लाह ने यहाँ पर पहाड़ों के ज़रिए बरकरार किया था वो जाता रहा। यही नहीं, रोडों को चौड़ा करने के लिए 2 लेन के रोड्स की परमिशन मिलती है, लेकिन उसको 4 लेन बना करके, उसको मज़ीद बढ़ा करके 4-4 लेन का पहाड़ों के किनारे पर जो है, बिल्कुल किनारे पर पहाड़ की ढलानों पर जो है उत्तराखंड में और हिमाचल प्रदेश में और कश्मीर में, पहाड़ों की जहाँ पर नशेब होता है, एक तो है फराज बुलंदी और एक है नशेब, तो पहाड़ के नशेबी इलाके में पहाड़ को कट कर 4-4 लेन के लंबे लंबे हाईवेज जो हैं NH नेशनल हाईवेज बनाए गए, और उनमें वो अहतमाम न बरता गया, ये न देखा गया कि इसके नीचे चट्टान है कि नहीं, ज़मीन की टाइप कौन सी है, ज़मीन की मिट्टी मजबूत है या भुरभुरी है या कमज़ोर है, नीचे चट्टाने हैं कि नहीं है, और ये पहाड़ी के ऊपर जो है जो ढलान है कितने डिग्री की है, 45 डिग्री पर जो है इंसान जो है अपनी आबादी कायम कर सकता है, लेकिन यहाँ तो 70-75 डिग्री ढलान पर भी लोगों ने बिल्डिंग बनाई है और बड़े बड़े हाईवेज बनाए हैं। तो ये इस साल ही की बात नहीं है, हर साल जो है बारिश होती है, हर साल बर्बादी का मंजर जो है देखना पड़ता है, हर साल लाखों अरबों डॉलर्स का नुकसान हुआ करता है, मुतअद्दिद मकान गिर जाते हैं और लोग मौत का लुक़्मा-ए-तर बन जाते हैं, और पहाड़ लैंडस्लाइड जो है ज़मीन के सरकने का मंजर सामने आता है, पहाड़ों के टूटने का मंजर सामने आता है, पहाड़ों के टूटने से, चट्टानों के गिरने से, बोल्डर्स के गिरने से रास्ते जाम हो जाते हैं, 2-2, 3-3 दिन तक जो है लोग जो हैं वहाँ पर खड़े हो जाते हैं, ट्रकों का सामान फट जाता है और लोग परेशान होते हैं, बारिश में भीग जाते हैं और आमदोरफ्त का रास्ता जो है मसदूद हो जाता है,
बिल्कुल बंद हो जाता है। बड़ी बड़ी बर्बादियां और बड़ी बड़ी बिल्डिंगें इंसान जो है पाई पाई करके अपना मकान तामीर करता है, लोग पाई पाई जमा करके बिल्डिंगें बनाते हैं, लेकिन वो बिल्डिंगें जो हैं वो लैंडस्लाइड यानी जमीन के सरकने से और पहाड़ों के सरकने से वो तबाह बर्बाद हो जाते हैं। आपको मालूम है उन्होंने इंसानों ने नेशनल हाईवेज ही नहीं बनाए हैं, बल्कि पहाड़ों को काट कर शॉर्टकट लेने के लिए जो है सुरंगें बनाई हैं, टनल्स बनाई हैं और पहाड़ों को ड्रिल किया गया है, और ड्रिल करने के लिए बड़े बड़े ब्लास्ट और बड़े बड़े धमाके किए हैं। उन धमाकों से वादियां दहल जाती हैं, पहाड़ लरस जाते हैं, वादियां गूंज जाती हैं और ज़मीन की मिट्टी की पकड़ जो है पहाड़ों के पत्थरों से छूट जाती है और पहाड़ दरक जाते हैं, पहाड़ चटक जाते हैं, वादियां गूंज जाती हैं, पूरा निज़ाम दरहम बरहम हो जाता है और वो जो है बड़ी बड़ी मीलों लंबी सुरंगें बनती हैं और ट्रेन को निकालने के लिए उसके बाद गहराइयां होती हैं, पिनहाइयां होती हैं, वहां पर पुल बनते हैं और वो बमों के धमाकों से सुरंगों को बनाने में इस्तेमाल होने वाले बम जो होते हैं उनके धमाकों से पहाड़ियाँ कमज़ोर हो जाती हैं, ज़मीन की मिट्टी जो है अपना ताल्लुक पत्थर से अलग कर लेती है। इस तरीके से जो है बड़े बड़े दर्जनों हाईवेज बनाए गए हैं और जहाँ ज़मीन मिल गई उसको पाट दिया और वहाँ पर कारों के लिए पार्किंग का इंतज़ाम कर दिया जाता है। बड़े बड़े डैम बांध दिए जाते हैं और जब डैम फूटते हैं ये भूल जाते हैं कि इन पहाड़ों पर डैम तो बना दिया है, लेकिन बारिश अगर ज़्यादा हो गई और डैम टूट गया तो ये पहाड़ का पानी जो है पूरी बस्ती को बर्बाद कर देगा जो नीचे बसी हुई है। और वही हुआ है शिमला के अंदर, हैं जो पहाड़ जो एक साथ जो 8 या 9 बिल्डिंगें और 9 इमारतें जो गिरी हैं, क्यों गिरी हैं? ज़मीन को पहले तो समतल कर दिया गया और ज़मीन को जो है उसके प्लेटफॉर्म को बनाकर एक बिल्डिंग बनाई गई, इसके पीछे एक बड़ा हाईवे बनाया गया, एक बड़ा रोड बनाया गया, वहाँ रोड है, फिर थोड़ी बुलंदी पर जो है एक और बिल्डिंग है, यानी लाइन से बगैर किसी फासलों के बिल्डिंगें जो है फासलों का लिहाज किए बगैर और गैप छोड़े बगैर बिल्डिंगें बना दी गई, एक ही मकाम पर 8-8, 9-9 बिल्डिंगें इमारतें बना दी गई और उसका वजन जो है, और ये ध्यान नहीं दिया गया कि इन बिल्डिंगों के दाएं बाएं या इनके इर्द गिर्द थोड़ा गड्ढा करके सीमेंट पिला दिया जाए, लोहा पिला दिया जाए, ऐसा नहीं किया गया। बस कॉलम खोद दिए गए, बिल्डिंग बन गई और उसके ऊपर कुछ ऊंचाई पर जो है एक बड़ा रोड भी है, फिर मजीद ऊंचाई पर एक और सिलसिला है बिल्डिंगों का, फिर मजीद ऊंचाई पर बिल्डिंगों का एक और सिलसिला है, एक साथ 8-8, 9-9 बिल्डिंगें बना दी गई और उन बिल्डिंगों के इर्द गिर्द गहराइयों में नींव के अंदर में उसकी बुनियादों में सीमेंट और जो है कंक्रीट का को नहीं डाला गया, यूं ही छोड़ दिया गया। बारिश का पानी जो है बिल्डिंगों की बुनियादों में घुसता गया और अंदर से ज़मीन को कमज़ोर करता गया, ज़मीन भुरभुरी होती गई, ज़मीन का ताल्लुक कॉलम से टूट गया और एक ही वक्त में 8-8, 9-9 बिल्डिंगों की बर्बादी ने एक ऐसा मंजर पेश किया कि इंसान के नफूस दहल गए, इंसानों के दिल दहल गए। अच्छा हुआ कि हुकूमत को ये खबर हो गई थी कि यहाँ जलजले का मतलब ये है कि लैंडस्लाइड होने वाला है, तो तमाम लोगों को निकाल लिया गया। अगर ये तमाम लोग वहाँ मौजूद होते तो इससे बदतरीन मंजर जो है सामने आता। बहरहाल अली अल्लाह का फजल करम हुआ कि उन एक वक्त में गिरने वाली 8 इमारतों से इंसानों को निकाला जा चुका था। तो हजरात, आपको एक बात और मालूम है कि उत्तराखंड और हिमाचल प्रदेश और हिमालय की पहाड़ियाँ जो हैं ये नई पहाड़ियाँ हैं, ये कदीम पहाड़ियाँ नहीं हैं। जैसे और पहाड़ जो हैं कदीम हैं, पहाड़ जब कदीम तरीन बन जाता है, कदीम तरीन हो जाता है, प्राचीन हो जाता है, बहुत ज़्यादा ओल्ड हो जाता है, उसमें मजबूती आती है, उसमें पुख्तगी आती है, उसमें इस्तेहकाम आता है। लेकिन अगर पहाड़ियाँ चंद लाख साल पुरानी हैं तो वो कमज़ोर होती हैं, भुरभुरी होती हैं। तो उत्तराखंड के पत्थर जो हैं, पहाड़ी पत्थर जो हैं, वो मजबूत नहीं हैं, अपनी साख्त में अपनी बनावट में मजबूत नहीं हैं, बल्कि कमज़ोर हैं और भुरभुरे हैं और उनका रक्त जब जो है मिट्टी से कमज़ोर है। अंग्रेज़ों ने सन 1903 में जब आए थे हिंदुस्तान में हाकिम बनकर,
तो 10-15 हज़ार इंसानों के लिए बतौर हिल स्टेशन क़याम के लिए इसको मुंतखब किया था, लेकिन आज 3.5 लाख या 4 लाख तक की आबादी यहाँ, तकरीबन 2.5 या 3 लाख की आबादी जो है यहाँ हो चुकी है। और दिल्ली में बैठकर लोग जो हैं बड़े बड़े मालोजर वाले साहिबान सीमोजर साहिबान मालोजर जो हैं यहाँ ज़मीन बुक कर रहे हैं पहले से, ताकि हिल स्टेशन में इनके बंगले हों और वहाँ पर बड़े बड़े कार के स्टैंड बनाए जा रहे हैं, कार पार्किंग बनाई जा रही हैं, बड़े बड़े पार्क बनाए जा रहे हैं। हैं 4 लाख कम से कम 2-2.5 लाख की आबादी तो वहाँ शिमला की आबादी तो करीब 2-2.5 लाख की है ही, और 1.5-2 लाख जो है जो आते हैं घूमने वाले आते हैं टूरिस्ट आते हैं उनका बोझ उनके सामानों का बोझ उनकी गाड़ियों का बोझ वो भी उस पर मुस्तजाद हो जाता है। इस तरीके से बर्बादी जो है बर्बादी ने तबाही ने जलजले ने लैंडस्लाइड ने भूकंप ने और बारिश के ज़रिए बादल फटने के अमल ने इस पूरी वादी को बर्बाद कर दिया है, इसके मुस्तकबिल को तारीख कर दिया है। और ये इसलिए हुआ कि 2017 में जो है NGT ने आगाह कर दिया था कि ये वादी शदीद खतरे में है, लेकिन हुकूमत ने जो है सुप्रीम कोर्ट में जो है चैलेंज कर दिया। अल्लाह अकबर, NGT बोल रही है कि ये जोन वैसे भी भूकंप जोन में आता है, जलजले के जोन में आता है, और फिर इस पर जो है ये आबादियां हैं और ये बिल्डिंगें जो हैं और बढ़ती हुई आबादी ये टूरिज्म जो है ये इस इलाके को बर्बाद कर देगा, जलजलों के इम्कान बढ़ जाएंगे, लैंडस्लाइड का खतरा बढ़ जाएगा और होने वाली बारिश के जरिए से पहाड़ियाँ टूट जाएंगी और वादियाँ ढह जाएंगी। इस पर रोक लगाई जाए, तामीरात बिल्डिंग के लिए कवानीन और जवाबी तश्कील दिए जाएं, लेकिन खुद हुकूमत ने जो है इसकी मुखालफत की और सुप्रीम कोर्ट में दावा किया। बाद में हुकूमत ने NGT के मशवरे को मान तो लिया, लेकिन फिर आवाम के जोर देने पर और बड़े बड़े मालोजर के जो साहिबान हैं उनके जोर देने पर या रिश्वत की बुनियाद पर उन्होंने फिर परमिशन दे दी। और जब परमिशन दी तो अगर 2.5 माले की परमिशन थी 3 माले की परमिशन थी बिल्डिंग के, तो वहाँ पर बजाय 2 बिल्डिंगों के 5 बिल्डिंगें और 2 मंजिल के 5 मंजिलें 7 मंजिलें तामीर कर ली गई। इसका अंजाम क्या हुआ? पहाड़ जो हैं ज़मीन के बोझ को बर्दाश्त न कर पाए और वो पहाड़ जो हैं ढहना शुरू हो गए, उनमें तजलजुल पैदा हुआ, उनमें जलजला आ गया और मिट्टी जो है पहाड़ों के पेड़ों पहाड़ों से पेड़ काट लिए गए, पेड़ों के कटने से जो है वहाँ की मिट्टी जो है भुरभुरी हो गई, और जब बारिश हुई वो मिट्टी जो है पेड़ों की जड़ों के मफकूद होने से, क्योंकि पेड़ कट गए थे घास कट गई थी और मिट्टी आज़ाद हो गई थी, पहाड़ तो कमज़ोर थे ही पत्थर तो कमज़ोर थे ही, मिट्टी का साथ जो है पेड़ों ने छोड़ दिया था, लिहाजा बारिश के पानी की यलगार ने उस मिट्टी को जो है बहा दिया और वो लैंडस्लाइड की शक्ल में ऊपर से गिरना शुरू हो गया। आपने मनाजिर देखे होंगे और हमारे इस वीडियो में भी हमारी इस गुफ्तगू के बीच में आपको दाएं बाएं इंशाल्लाह मनाजिर जो आप देख रहे हैं ये शिमला और उत्तराखंड और उत्तरांचल और हिमाचल के मनाजिर और वहाँ की तबाही बर्बादी के ऐनी शाहिद हैं, वहाँ के दलाइल व शवाहिद हैं। अल्लाह ने कुरान अजीब में इरशाद फरमाया था कि वजअलना फिल अर्ज़ रवासिया अन तमीद बिहिम, और हमने पैदा किए ज़मीन में पहाड़ पैदा किए कि कहीं ये ज़मीन जो है उनको लेकर झुक ना जाए डोल ना जाए, और वही हुआ। अल्लाह ने पहाड़ों को तवाज़ुन के लिए पैदा किया था, इन पहाड़ों को अल्लाह ने संतुलन के लिए पैदा किया था कि ज़मीन जो है हिल जाएगी, लिहाजा उत्तरांचल उत्तराखंड और कश्मीर की वादियों और हिमालय की वादियों में दिल्ली से लेकर के यहाँ तक की वादियों में इन पहाड़ों की तख्लीक का मकसद था कि ज़मीन यहाँ पर जो है भूकंप के इम्कान थे, इल्म इलाही और कुदरत इलाही में यहाँ पर इस बात का इम्कान था कि जलजला आएगा, इसीलिए अल्लाह ने इनको पैदा फरमा दिया कुरान अजीम की आयत के मुताबिक। लेकिन इंसानों ने इन पहाड़ों पर इन कीलों पर इन खूंटियों पर इन मेखों पर जो है अपना आशियाना बना दिया। जमीन को अल्लाह फरमाता है सूरह नबा के अंदर में कि अलम नजअल अर्ध मिहादा वल जिबाला औतादा, क्या हमने जमीन को करारगाह नहीं बनाया है, यानी अल्लाह ने जमीन को जो है काबिल रिहाइश बनाया है,
करारगाह बनाया है, मस्कन बनाया है, जहाँ पर कि इंसान सुकूनत करता है, जहाँ पर इंसान रिहाइश करता है। लेकिन इंसानों ने ज़मीन को छोड़ करके पहाड़ों को अपना अपनी करारगाह बना लिया। अल्लाह फरमाता है वल्जिबाल औताला, और ज़मीन के तवाज़ुन के लिए हमने पहाड़ों को गाड़ लिया कील की शक्ल में और खूटियों की शक्ल में, मेखों की शक्ल में, और तुमने ज़मीन को छोड़कर मेखों पर लटक गए। हिमाचल प्रदेश की वादियों में तुमने जो खूटियाँ थीं, जो मेखें थीं, जो कीलें थीं, तुमने वहाँ बसेरा कर लिया। कीलों का मकसद था कपड़ों को टांगना, कीलों का मकसद था, खूटियों का मकसद था कि वहाँ झोले टांगे जाएं, हल्का फुल्का सामान टांगा जाए, वहाँ तुम खुद टंग गए। अल्लाह फरमाता कि क्या हमने ज़मीन को रिहाइश गाह नहीं बनाया है? क्या हमने ज़मीन को करारगाह नहीं बनाया है? क्या ज़मीन को हमने रहने की जगह नहीं बनाया है? और पहाड़ों को हमने बना दिया खूंटी, तुमने ज़मीन को छोड़ दिया और खूंटियों पर लटक गए। पूरा हिमाचल प्रदेश जो है उसमें लटक गया। अंजाम क्या हुआ? पहाड़ टूट गए, ज़मीन ढह गई, और आज पूरा उत्तरांचल जो है बर्बादी के दहाने पर है, तबाही के दहाने पर है। इससे कबल के इंसान मज़ीद इन खसारे को बर्दाश्त करे, इन खसारों से दोचार हो, हमकरार हो, उसका ये फ़र्ज़ है कि वो पहाड़ों को अपना मस्कन न बनाए, और अगर बनाए तो बिल्डिंगों और इमारतों के जो कवानीन हुकूमत ने पास किए हैं उनका लिहाज किया जाए। बिल्डिंगें वहीं बनना चाहिए जहाँ चट्टान मजबूत है, जहाँ पर माहिरीन जोग्राफिया, जहाँ पर भूकंप शास्त्री और जहाँ पर भूशास्त्री जो हैं माहिरीन अर्ज़ियात, अगर वो फैसला कर दें कि यहाँ पर एक मकान बन सकता है और यहाँ पर इतनी आबादी रह सकती है, वहाँ रहना चाहिए, वहाँ बिल्डिंग बनना चाहिए। लेकिन लोगों ने कवानीन जो हैं ज़वाबित को बलाए ताक रखकर, हिंदुस्तान के जो ज़वाबित और जो उसूल हैं इमारतों के उनको बलाए ताक रख करके, हुकूमत की मुखालफत करके पूरे शिमला को बर्बाद कर दिया, पूरे शिमला की वादियों को तबाह कर दिया। उसका पूरा हुस्न जमाल, उसका पूरा उसकी पूरी रौनक जो है तबाह हो बर्बाद कर दी गई। अगर इंसान अब भी रास्ते पर ना आया, अब भी उसने तफक्कुर व तदब्बुर से काम नहीं लिया, और अब भी अगर उसूलों की ज़वाबित की अनदेखी की गई, तो इससे बड़ी बर्बादी अगले साल भी आएगी। लिहाजा जिन बातों की मुखालफत इंसानों ने की है वो कुरान अज़ीम की दो आयात में अल्लाह ने बयान फरमा दिया है कि ज़मीन पर पहाड़ों का मकसद तख्लीक जो है वो तवाज़ुन है और भूकंपों को टालना है और ज़मीन का इस्तेहकाम है। और दूसरी आयत में सूरे अम्बिया में, सूरे नबा में अल्लाह ने फरमाया है कि ज़मीन को हमने बनाया है करारगाह, तुम ज़मीन पर रहो लेकिन पहाड़ों को छेड़ खिलवाड़ न करो, छेड़छाड़ न करो, वरना बर्बादी तुम्हारा मुकद्दर है। हज़रात, हम तमाम सामईन से गुजारिश करते हैं कि वो हमारे इस चैनल को सब्सक्राइब करें और शेयर करें।